सिर्फ गांव में रहने वाले लोग ही इस पौधे को जानते और पहचानते हैं। दरअसल इसे खरतुआ या फिर बथुआ कहा जाता है। ये खास तौर पर सर्दियों के मौसम में उगता है। बहुत कम लोगों को पता है कि बथुए के साग के अनगिनत स्वास्थ्य लाभ हैं। ये पाचन तंत्र को दुरुस्त करने, कब्ज में राहत देने और वजन कम करने में मदद करता है। इसके अलावा ये कई तरह की बीमारियों से लड़ने में भी सहायक होता है, क्योंकि इसमें विटामिन और खनिज प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यह महिलाओं के लिए भी बेहद उपयोगी है, क्योंकि यह पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द और अन्य समस्याओं से राहत दिलाने में मदद